कीर्ति जी से अनुरोध है कि ये डॉक्टर कीर्ति काले अपनी कविता का पाठ भी यहाँ पे कर दें। अभी जो बातचीत है उनकी जारी रहे। मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं बीच में आ गया। हमारे माननीय कार्यकारी अध्यक्ष महोदय का आदेश था कि कीर्ति जी से आग्रह कर लिया जाए कि इसी दौरान उनको भी सुन लिया जाए। तो बहुत बहुत विनम्रतापूर्वक कीर्ति जी से अनुरोध है कि कृपया अपनी बातचीत के बाद अपना काव्य पाठ भी हम यहाँ प्रस्तुत करने का कष्ट करें। डॉक्टर कीर्ति काले। धन्यवाद। एक तो मंच की लाइट थोड़ी कम कर दीजिए, थोड़ी सी कम कर दीजिए। हाँ, अब श्रोता दिखाई तो भी दे रहे हैं, पहले बिल्कुल नहीं दिख रहे थे। आज का ये कवि सम्मेलन बहुत ही अच्छा और सारगर्भित कवि सम्मेलन हुआ है। ऐसी ऐसी रचनाएं इस मंच से हुई हैं और आप लोगों ने उन रचनाओं को इतने मन से सुना है, ये इस कवि सम्मेलन की उपलब्धि है। आदरणीय दादा उदय प्रताप जी का आदेश है कि मैं इस क्रम में रचना पाठ करूं, तो अपना एक या कोई छोटा गीत आपको सुना देती हूँ, सुनिएगा। एक गीत शुरू करती हूँ। अच्छा, छंद भी सुना देती हूँ, तो छंद से ही शुरुआत करती हूँ, सुनिएगा। कि लड़की जैसे जैसे बड़ी होती है वो अपने आप में क्या क्या परिवर्तन अनुभव करती है, और जो लोग उसे देखते हैं वो उसमें क्या क्या परिवर्तन देखते हैं। एक अनुभव का और ऑब्जर्वेशन का छंद है, सुनिएगा। कि नीम की निबौरी भोली भाली एक छोरी जब दर्पण देख के श्रृंगार करने लगे। नीम की निबौरी भोली भाली एक छोरी जब दर्पण देख के श्रृंगार करने लगे। सपनों में खोई जागी जागी सोई सोई भूल जान बूझ कर बार बार करने लगे। फूल सी महक बात बात में चहक कर पतझड़ को भी जो बहार करने लगे। फूल सी महक बात बात में चहक कर पतझड़ को भी जो बहार करने लगे। शर्म से लाल गोरे गोरे होंगे गाल गोरी जब चुप चुप कर प्यार करने लगे। शर्म से लाल गोरे गोरे होंगे गाल गोरी जब चुप चुप कर प्यार करने लगे। एक वसंत का छंद सुनाती हूँ, सुनिए। बस इसी मन से सुनेंगे तो मैं सुना पाऊंगी, सुनिए। कि फूल बाण ले धरा पे उतरा अनंग। बताने की आवश्यकता नहीं है कि अनंग कामदेव को कहते हैं जो फूलों के बाण चलाता है और उसका निशाना कभी खाली नहीं जाता। कि फूल बाण ले धरा पे उतरा अनंग अंग अंग में उमंग का हुलास भरने लगा। फूल बाण ले धरा पे उतरा अनंग अंग अंग में उमंग का हुलास भरने लगा। पहली बहार पर रूप का निखार पीली ओढ़नी की ओट से इशारे करने लगा। अल्लड़ अबोध आयु का सिंगार देख देख आईना भी आज बनने संवरने लगा। अल्लड़ अबोध आयु का सिंगार देख देख आईना भी आज बनने संवरने लगा। पोर पोर में बजे मृदंग जल तरंग बौर बौर से बसंत का पराग झरने लगा। पोर पोर में बजे मृदंग जल तरंग बौर बौर से बसंत का पराग झरने लगा। सावन की ऋतु आई बरखा बहार लाई टकने लगे हैं हीरे मोती पात पात। बरसात आती है तो कैसा लगता है कि सावन की ऋतु आई बरखा बहार लाई टकने लगे हैं हीरे मोती पात पात में। मनवा के फूल फूल झूलन में झूल झूल इतरा रहे हैं देखो बात बेना बात में। बादल भी घूम घूम बिजुरी को चूम चूम। कि बादल भी घूम घूम बिजुरी को चूम चूम फिरता है झूम झूम रात में प्रभात में। और राम की कसम तोड़ अपनों से मुख मोड़ जाओ ना अकेला छोड़ बैरी बरसात में। राम की कसम तोड़ अपनों से मुख मोड़ जाओ ना अकेला छोड़ बैरी बरसात में। एक गीत मैं शुरू करती हूँ, सुनिएगा। प्रेम होता है तो कैसी अनुभूति होती है, उसी सघन अनुभूति को मैंने एक गीत में ढाला है, सुनिएगा। कि तोड़ कर चट्टान फूटे सैकड़ों झरने। महसूस करना मेरे इस गीत को। कि तोड़ कर चट्टान फूटे सैकड़ों झरने। टेसुओं पर खिल गए दहके हुए अंगार। फिर उठे सोए समंदर में सुलगती खुशबुओं के ज्वार।
कर चट्टान फूटे सैकड़ों झरने, टेसुओं पर खिल गए दहके हुए अंगार, फिर उठे सोए समंदर में सुलगती खुशबुओं के ज्वार। महसूस करना इन पंक्तियों को कि रंग उभरा कल्पनाओं में, रंग उभरा कल्पनाओं में, घुल गया चंदन हवाओं में, रंग उभरा कल्पनाओं में, घुल गया चंदन हवाओं में, और मिल गई बेहोशियां आकर, मिल गई बेहोशियां आकर, होश की सारी दवाओं में, और भावनाओं की उठी जयमाल के आगे। ये पंक्तियां संभालना आप लोग कि भावनाओं की उठी जयमाल के आगे, आज संयम सिर झुकाने को हुआ लाचार, फिर उठे सोए समंदर में सुलगती खुशबुओं के ज्वार। और मिलन के क्षणों को बहुत सादगी के साथ कहने की कोशिश की है, सुनिएगा कि छू लिया जो रेशमी पल ने, केवल एक पंक्ति सुनकर आहा, सुनेगा कि छू ली, आगे तक की कल्पना कर लेते हैं श्रोता, कि छू लिया जो रेशमी पल ने, छू लिया जो रेशमी पल ने, बिजलियां जल में लगी जलने, छू लिया जो रेशमी पल ने, बिजलियां जल में लगी जलने, और प्रश्न सारे कर दिए झूठे, दो गुलाबों के लिखे हल ने। ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा आप समझ रहे हैं, सुनिएगा कि छू लिया जो रेशमी पल ने, बिजलियां जल में लगी जलने, और प्रश्न सारे कर दिए झूठे, दो गुलाबों के लिखे हल ने, और तितलियों ने आज मौसम के इशारे पर, तितलियों ने आज मौसम के इशारे पर, फूल की हर पंखुड़ी का कर दिया श्रृंगार, फिर उठे सोए समंदर में सुलगती खुशबुओं के ज्वार। और गीत का अंतिम पद कि लड़खड़ाई सांस की सरगम, लड़खड़ाई सांस की सरगम, गुनगुना कर गीत गोविंदम, और झिलमिला कर झील के जल में, झिलमिला कर झील के जल में, और उजली हो गई पूनम, कि रंग डाला फिर हठीले शाम ने आकर, रंग डाला फिर हठीले शाम ने आकर, राधिका का हर बहाना हो गया बेकार, फिर उठे सोए समंदर में सुलगती खुशबुओं के ज्वार, फिर उठे सोए समंदर में।